जब जब मौसम बदलता है और जब भी सर्दियाँ आती हैं तो जुकाम, अस्थमा और खांसी जोरों से सताती है। अरुचि, मंदाग्नि, पार्श्वशूल की पीड़ा भी चिलचिलाती है। क्या करें, कैसे करें, कोई राह नज़र नहीं आती है। ऐसे में न डरो न घबराओ, बस सीतोपलादी चूर्ण शहद और घी के साथ चाट जाओ। जुकाम, अस्थमा, खांसी दूर भगाओ, सुख पाओ, आराम पाओ। सीतोपलादी चूर्ण।